हेलो फ्रेंड्स, अगर आपका गला खराब है, लेरिंजाइटिस से, गले में खराश है, बलगम हरा पीला निकलता है, खांसी भी आती है, बच्चों में या बड़ों में भी नाक रेशेदार खिंचती हुई निकलती है धागे नुमा, यह काली बाइक्रोमतम का बहुत ही खास लक्षण है। गले में अक्सर बलगम चिपका सा फंसा सा लगता है, आसानी से निकलता नहीं है, चिपका रहता है। तो आप कैली बाइक्रोमिकम 30 CH में 2-2 बूंद सुबह दोपहर शाम लें, जल्द ही आपको आराम मिलेगा। जड़ से खत्म करने के लिए 1 मंथ तक कंटिन्यू करें। थैंक यू सो मच फ्रेंड्स।